जंगल में एक ताकतवर शेर रहता था। सब जानवर इससे डरते थे। एक दिन शेर को अचानक जोर की छींक आई। आवाज इतनी तेज थी कि पूरा जंगल हिल गया। बंदर दरख्त से गिर गया और खरगोश झाड़ी में छप गया। सब समझे शेर गुस्से में है, मगर शेर बोला, मैं तो बीमार हूं यार। चूहे ने इसे शहद और अदरक पिलाया। अगले दिन शेर ठीक हो गया। इसने सबसे कहा, ताकत से नहीं मोहब्बत से जंगल चलता है। सब जानवर खुशी से झूम उठे और तालियां बजाने लगे। खरगोश बोला, मेरे लिए एक लाइक तो बनता है।